बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादी। आजकल का मौसम ऐसा है कि हर एक शख्स को नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, खांसी वगैरह बहुत ज़्यादा आम हो चुकी है। तो इंतहाई आसान अमल टोटका वजीफ़ा देने जा रहा हूँ। आपने करना क्या, वीडियो को लाइक कीजिएगा, अकाउंट को फॉलो कीजिएगा, इजाज़त के लिए कमेंट में आमीन लिखिएगा। आपने करना क्या, एक गिलास पानी लेना है, उस पर दिन में कम अज़ कम 3 टाइम, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम आपने सूरत फातिहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन जो नमाज के अंदर हम पढ़ते हैं 3 मरतबा पढ़ के उसके ऊपर दम करें और उसको पी लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक ही दिन के अंदर अंदर अल्लाह ताला इन तमाम बीमारियों से निजात अता फरमा देगा। इसके अलावा भी आपकी कोई भी बीमारी है, कोई भी परेशानी है, उसके अंदर ये इस्तेमाल करें। अल्लाह ताला आपको सेहत, तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाएगा।